नमस्कार, मैं डॉक्टर सतीश शर्मा DHMS। हमारे चैनल में आपका स्वागत है। आज हम बात कर रहे हैं नज़ला के बारे में। तो नज़ला यानी कि साइनस की प्रॉब्लम रहना, कोराइज़ा की प्रॉब्लम कह सकते हैं, जिसमें बार बार ज़ुकाम होने की प्रवृत्ति होती है, बहुत ज़्यादा छींकें आती है, नाक से या आँख से पानी आता है, गले में खराश रहती है, सिर में भारीपन बना रहता है, यानी कि नज़ला का प्रॉब्लम, साइनस का प्रॉब्लम हो गया है। तो नज़ला मेनली धूल मिट्टी से एलर्जी के कारण हो सकता है, नमी के कारण हो सकता है, चेंज वेदर यानी मौसम के बदलाव की वजह से हो सकता है, बहुत ज़्यादा ठंडा और खट्टा बार बार लेने की वजह से भी नज़ला की प्रॉब्लम हो जाती है, और नेज़ल पॉलिप बढ़ जाने के कारण यानी कि नाक की हड्डी बढ़ जाने की वजह से साइनस की प्रॉब्लम हो सकती है। तो सबसे पहले तो नज़ला से बचाव के लिए धूल मिट्टी से बचाव करना चाहिए, क्योंकि अगर धूल मिट्टी में कहीं जाना भी पड़े तो मुंह पर कपड़ा रखें, सिर को ढककर रखें, जिससे धूल मिट्टी का डायरेक्ट अटैक ना हो। उसके बाद नमी के कारण अगर ये प्रॉब्लम हो रही है तो एक तो गीले कपड़े नहीं पहनने चाहिए। थोड़ा सा अपना नमी वाली जगह पर कोशिश ये करें कि जितना साफ़ सुथरा रहा जाए, सफाई का ध्यान रखा जाए, उतना बेहतर रहता है। इसके साथ साथ ठंडा और खट्टा बिल्कुल ना लें, क्योंकि ठंडा और खट्टा लेने के कारण भी नज़ला की प्रॉब्लम हो जाती है। और नाक में गाय का घी डालने से भी नज़ला में काफ़ी राहत मिलती है। अगर चाय के अंदर अदरक और तुलसी डालकर चाय बनाई जाए और पी जाए तो उससे भी नज़ला में काफ़ी राहत मिलती है। तो पूरा ध्यान कर अगर हमारे नुस्ख़ों को अपनाकर उसके बावजूद परेशानी हो रही है तो मैं आपको एक होम्योपैथिक की दवा बता रहा हूँ। दवा का नाम है नज़ला किलर प्लस BC5। ये टेक्टिस इंडिया का गवर्नमेंट अप्रूव्ड फार्मूलेशन है और इमामी ग्रुप का होम्योपैथिक वेंचर द्वारा मैन्युफैक्चरिंग दवा है। बहुत बढ़िया रिस्पांस दे रही है। अधिक जानकारी के लिए कॉन्टैक्ट नंबर नोट कर सकते हैं 8285742000। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें। थैंक यू।